अब हमें इस चीज में अपनी वोट डालनी है। तो अब हम मेरे को इस मैच पे ना बहुत सी मॉडल में ला रही थी वाला। मैं इस मॉडल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, तो डाउनलोड कर लेना। तो मैंने पहले डाउनलोड कर रखा था यहाँ से। मैंने इस फाइल को GIF में इंपोर्ट करा था, यहाँ से इंपोर्ट लोकेशन। अभी पार्ट को, अभी सारी बोर्ड को हमें ज्वाइन करना होगा, क्योंकि ये सारे कलर की ऐसे सारे को हम सिलेक्ट कर लेंगे इसके बाद इस पार्ट को छोड़ के। तो शिफ्ट बार के इसे प्रेस करना है, तो ये और इस सारे को छोड़ दिया हमने। और अब हमें एक पेरेंट पार्ट लेना है, दबा के इसे सिलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल J। अब हम इस सारे को सिलेक्ट कर लेंगे। तो हो गया। हमें इसमें कुछ ज्वाइन नहीं करना, बस हमें इसे रोटेट करना है। इसका मैं 5 और 6 सेट कर दूंगा। फिर सर्च करने के लिए ऑब्जेक्ट सेट हो दीजिए। शायद से क्लियर करेंगे पेरेंट, और हम इसे ऐसे मूव कर लेंगे। इसका पेरेंट क्लियर करने के लिए राइट क्लिक पेरेंट, और यहाँ पे क्लियर पेरेंट बस। ऐसे यहाँ से मूव कर ऐसे और इसे और बस तो मैं इसकी सेटिंग करती हूँ। हो गया तो इसका ग्लास सेट कर अब हम इस सारे यहाँ पर पेरेंट कर लेंगे। तो सिलेक्ट करा और दबा के बोर्ड को सिलेक्ट करा, शिफ्ट कंट्रोल। इसमें हमें ये देखना है कि जो येलो पार्ट हो वो बोर्ड सेलेक्टेड हो, क्योंकि बड़ा पार्ट है ना, तो इसके मूव जब हम इसे मूव करेंगे ऑटोमेटिकली मूव होगा। और अब यहाँ पर कंट्रोल B ऑब्जेक्ट की ट्रांसफॉर्म। अब ये इससे पेरेंट हो गया। अब मैं इसे कैसे भी मूव कर सकता हूँ, वो भी सारे मूव होंगे। तो
यहाँ पर अब हमें कैमरा चूज सकते हैं, कैमरा। तो कैमरा व्यू में आने के लिए कंट्रोल ऑल्ट और 0, या फिर अगर हमें तो हम यहाँ पर कहीं घूम रहे हैं और मैं कैमरा व्यू में जाना है तो अकेला बस 0, और जहाँ पर कैमरा में आ जाएंगे हम, इसलिए यहाँ पर एक की फ्रेम लगा लेंगे। सेट करेंगे 0, तो हमें अपनी यहाँ पर अब बोर्ड की पोजीशनिंग करनी है। मैं थोड़ा सा यहाँ पर ऐसे रोटेट, सेट हो गया। और यहाँ पर अब बोर्ड पे लोकेशन रोटेशन का की फ्रेम 0 से लेकर, और अब हम इसका एक की फ्रेम ई से नीचे और ई से ऊपर और क्यू से हम नीचे होते हैं, तो यहाँ पर ऐसे। मैं बोर्ड की हम थोड़ी सी असेंबली करेंगे यहाँ पर। असेंबली कर लेंगे और अब हम यहाँ पर और 0, यहाँ पर हम इस वाले की फ्रेम को, तो हम यहाँ पर की फ्रेम डालेंगे। तो हम इसे ऐसे ही करेंगे असेंबल। कंट्रोल ऑल्ट 0 और ऐसे
ऐसे ऐसे ऑलमोस्ट यहाँ पर लोकेशन लोकेशन। अब मैं इसे व्यू करने के लिए कंटिन्यूसली मैं इसका रेजोल्यूशन अभी के डाउन कर देता हूँ। मैंने इसका फीचर में आराम कर दिया था, तो अब मैं इतना पार्ट कट कर देता हूँ, वरना वीडियो हमारी बहुत लंबी हो जाएगी। जब भी कंप्लीट होगा फिर मैं जल्दी से यहाँ पर आऊँ। मैंने इसे भी कर दिया और इसकी भी, तो मैं एक बार प्ले करके देख लेता हूँ। तो यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ लगती है, तो और
तो मैं वहाँ पे सेव 32। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी राइटिंग सेट करेंगे अपनी, तो इसे सेलेक्ट करा, उसके कलर पैनल में जाएंगे ग्लास, और यहाँ पर हम एमिशन पे सेट करेंगे, एमिशन जितने रखो। इसके मिशन 30 कर दूंगा, बाकी और यहाँ पर शिफ्ट से अब एक पॉइंट लाइट, और अब हम पॉइंट को यहाँ पर सेट करेंगे और इसके साथ पेमेंट। इसका जो कलर है वो थोड़ा येलो सा रखेंगे। अब मैं इसे यहाँ पर कंट्रोल और हम तो थोड़ा इस एनवायरनमेंट कर लेंगे, तो यहाँ पर हम शेडर थोड़ी सी वर्ल्ड में सेटिंग्स करूँगा। यहाँ पर तो